दोस्तों, सर शाम होते ही पेशानी और सर में शदीद दर्द, आंखें सुर्ख, साथ में जलन और ख़ारिश और आंखों से पानी बहता रहता हो और चेहरे पर दागे जैसा दर्द हो, पलकों में भी दर्द हो और जब गर्म कमरे में दाखिल हो तो चीखें आना शुरू हो जाएं, साथ में खांसी भी तेज़ हो, तो ऐसी सूरत में एलियम सीपा 30 CH पोटेंसी के 3 कतरे हर 5 मिनट में आराम आने तक लेना हरगिज़ न भूलें। अपना ख्याल कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।